क्लच केबल को रिप्लेस करके नया क्लच केबल को कैसे इंस्टॉल करें, मैं वही दिखाने जा रही हूँ आज इस वीडियो में। क्लच केबल की जो लॉक नट है उस लॉक नट को लूज़ करना है। यहाँ पर दो नट है, एक 14 mm का नट है, एक 12 mm का नट है। जो नीचे के साइड नट है वो है 14 mm का, जो ऊपर की साइड नट है वो है 12 mm का। नट को लूज़ करने के बाद क्लच रिलीफ शाफ्ट को फ्लैट हेड स्क्रूड्राइवर से पुल करके जो क्लच केबल की बॉल एंड है उसको स्लाइड करके रिमूव करना है। जिप टाई को रिमूव करने के लिए जो वहाँ पर लॉक है, लॉक पे एक स्क्रूड्राइवर से पुश करने पे जिप टाई निकल जाएगी। इसके बाद जो डस्ट कैप है उसको रिमूव करना है। क्लच लीवर की जो एडजस्टर नट है उसको लूज़ करके जो एडजस्टर नट की गैप और जो योक और जो क्लच लीवर की गैप है उसको पैरेलल रख के स्लाइड करके क्लच केबल को रिमूव करना है। इसके बाद क्लच लीवर को प्रेस करके जो क्लच केबल की बॉल एंड है उसको रिमूव करना है। क्लच केबल को ब्रैकेट से स्लाइड करके रिमूव करना है। क्लच केबल की रबर सील को रिमूव करके दोनों ही बोल्ट को रिमूव करना है। चेसिस वायर गाइड से क्लच केबल को पुल करके क्लच केबल को निकालना है। इसके बाद क्लच केबल को इधर से पुल करके रिमूव करना है। ये रहा बजाज का ओरिजिनल जेन्युइन क्लच केबल। इसका पार्ट नंबर है JL161200। इसका प्राइस है 248 रुपीज़। इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये रहा नया क्लच केबल, इसके साथ डस्ट कैप भी है। क्लच केबल का जो क्लच लीवर की साइड की जो रबर सील है उसको फिट करना है। क्लच केबल को सेट करने से पहले क्लच केबल की रबर सील को रिमूव करना है। इसके बाद दोनों ही नट को रिमूव करना होगा। हेडलाइट असेंबली और जो हैंडल की गैप है उस गैप से क्लच केबल को अंदर डालना है और इधर से क्लच केबल को पुल करना है। यहाँ पर देख सकते हो दो चेसिस वायर गाइड है, इसके अंदर से क्लच केबल को डालना है। क्लच केबल को डालने के बाद क्लच केबल को इधर से पुल करना है। वायर की दोनों ही नट को सेट करना है। पहले जो 12 mm का नट है उस नट को पहले सेट करना है, उसके बाद 14 mm नट को सेट करना है और क्लच केबल की रबर सील को फिट करना होगा। क्लच केबल को ब्रैकेट में स्लाइड करके केबल को फिट करना है। क्लच लीवर को पुल करके क्लच केबल की जो बॉल एंड है क्लच लीवर की स्लॉट में इंसर्ट करना है। क्लच केबल को स्लाइड करके
योक में फिट करना है। इसके बाद एडजस्टर नट को फुल टाइट करना है। क्लच रिलीफ शाफ्ट को फ्लैट हेड स्क्रूड्राइवर से होल्ड करके क्लच केबल की बॉल एंड को स्लाइड करके स्लॉट में इंसर्ट करना है। इसके बाद क्लच लीवर की फ्री प्ले को एडजस्ट करना होगा। इसके लिए क्लच लीवर की फ्री प्ले को कम करने के लिए नट को क्लॉकवाइज घुमाना है और क्लच लीवर की फ्री प्ले को ज़्यादा करने के लिए नट को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। क्लच लीवर की जो फ्री प्ले रहेगी वो 10 से 15 mm का। हैंडल को लेफ्ट राइट घुमा के फ्री प्ले को चेक करना है। फ्री प्ले को एडजस्ट करने के बाद 14 mm नट को स्पैनर से होल्ड करके जो 12 mm की नट है उस नट को टाइट करके नट को लॉक करना है। क्लच लीवर की डैश कैप को फिट करना है और जिप टाई को सेट करना है। कैसे क्लच केबल को रिप्लेस करके नया क्लच केबल को इंस्टॉल करना है वही मैं इस वीडियो में दिखाया स्टेप बाय स्टेप।